अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान यूनानी और तिब एक्सपर्ट मोहम्मद मोहसिन बरकाती और आपको खुशामदीद कहता हूं हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है तवे नवे। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है वात पित्त और कफ़ के बारे में। तो आज जानते हैं वात पित्त कफ़ होता क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला। दोस्तों, सबसे पहले आप हमेशा ये बात याद रखें कि शरीर में सारी बीमारियां वात पित्त और कफ़ के बिगड़ने से होती हैं। अब आप ये सवाल करेंगे कि वात पित्त और कफ़ होता क्या है। तो देखिए, बहुत ज़्यादा गहराई में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे समझ लें कि सिर से लेकर छाती के पीठ तक जितने रोग होते हैं वो सब कफ़ के बिगड़ने की वजह से होते हैं, और छाती के बीच से लेकर पेट और कमर के अंत तक जितने रोग होते हैं वो पित्त के बिगड़ने के कारण होते हैं, और कमर से लेकर घुटने और पैरों के आखिर तक जितने रोग होते हैं वो सब वात के बिगड़ने की वजह से होते हैं। दोस्तों, हमारे हाथ की कलाई में ये वात पित्त और कफ़ की 3 नाड़ियाँ होती हैं। भारत में पहले के तौर पर ऐसे ऐसे विशेषज्ञ होते थे जो हमारी और आपकी नाड़ी पकड़कर ये बता दिया करते थे कि आपने 1 सप्ताह पहले क्या खाया है, 1 दिन पहले आपने क्या खाया है और 2 दिन पहले आपने क्या खाया है, और नाड़ी पकड़कर ही बता देते थे कि आपको क्या रोग है। आजकल ऐसे लोग बहुत कम मिलते हैं। शायद हमारे जहन में ये सवाल आए कि वात पित्त कफ़ देखने में कैसा होता है। तो फ़िलहाल आप इतना जान लीजिए, कफ़ और पित्त लगभग एक जैसे होते हैं। आम भाषा में नाक से निकलने वाली बलगम को कफ़ कहते हैं। कफ़ थोड़ा गाढ़ा और चिपचिपा होता है। मुंह से निकलने वाली बलगम को पित्त कहते हैं। ये कम चिपचिपा और द्रव्य जैसा होता है, और शरीर से निकलने वाली वायु यानी गैस को वात कहते हैं। ये देखने में अजीब होती है। कई बार पेट में गैस बनने की वजह से सिर में दर्द होता है, तो इसे आप कफ़ का रोग नहीं कहेंगे, इसे पित्त का रोग कहेंगे, क्योंकि पित्त के बिगड़ने से गैस हो रही है और सिर दर्द हो रहा है। ये ज्ञान बहुत गहरा है। खैर, आप इतना याद रखें कि इस वात पित्त और कफ़ के संतुलन के बिगड़ने से ही सभी तरह के रोग हमें होते हैं, और ये तीनों ही इंसान की आयु यानी कि उम्र के साथ साथ अलग अलग ढंग से बढ़ते हैं। बच्चे के पैदा होने से 14 साल की उम्र तक जो ज़माना होता है तब तक कफ़ के रोग ज़्यादा होते हैं, और बार बार खांसी, सर्दी, छींके आना आदि ये सब होता है। और 14 साल से लेकर 60 साल तक के इंसान को पित्त के रोग सबसे ज़्यादा होते हैं। बार बार पेट दर्द करना, गैस बनना, खट्टी खट्टी डकारें आना दीकर। और उसके बाद बुढ़ापे में वात के रोग सबसे ज़्यादा होते हैं। घुटने दुखना, जोड़ों का दर्द और मुख्तलिफ। आगे हम अल्लाह के फजल से आपको बताएंगे वात पित्त कफ़ प्रकृति वाले लोग कौन होते हैं, और वात किन लोगों को होता है और कफ़ कौन होता है, और आप कैसे जानेंगे कि आपको वात की दिक्कत है, पित्त की दिक्कत है या कफ़ की दिक्कत है। तो अल्लाह के करम से हम आपको अपने अगले टॉपिक में बताएंगे। आज की इतना ही काफ़ी है। दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।